तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पल्लवी कुमारी। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं बताने जा रही हूँ कि आपके हड्डियों में से कट कट की आवाज़ कैसे बंद होगी। तो कई लोग होते हैं जो अपने हड्डियों की कट कट की आवाज़ से बहुत परेशान होते हैं। तो मैं आज उन्हीं के लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ जिसकी वजह से वो अपनी हड्डियों की जो कट कट आवाज़ आती है उनकी हड्डियों में से वो बंद हो जाएगी। तो दोस्तों, इसमें मैं बताने जा रही हूँ कि आप अपने हड्डियों के कट कट की आवाज़ से कैसे छुटकारा पा सकते हो। दोस्तों, आपको मैं 2 नुस्खे बताऊँगी। इन दोनों में से आप कोई भी नुस्खे इस्तेमाल कर सकते हो। इन नुस्खों को इस्तेमाल करके आपको फ़र्क पता चलेगा कि आपके जो पहले घुटने में से कट कट के आवाज़ आते थे वो काफ़ी कम हो चुके हैं। अगर आप रेगुलरली यूज़ करोगे उसको तो आपके जो घुटने में कट कट की आवाज़ पूरा ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अब मैं आपको सबसे पहले नुस्खा बताने जा रही हूँ। दोस्तों, आपको क्या करना है, इसमें 1 कटोरी लेना है और 2 चम्मच मेथी के दाने लेना। मेथी के दाने को 1 कटोरी पानी में फूलने के लिए डाल देना दोस्तों, और सवेरे उठ के 1 गिलास गुनगुना पानी करके उसके साथ खा लेना। दोस्तों, आपको ये सिर्फ 1 हफ्ते तक करना है, फिर आप देखोगे तो आपके घुटने से कट कट की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अब मैं आपको लास्ट नुस्खा बताने जा रही हूँ, दूसरा नुस्खा बताने जा रही हूँ। तो दोस्तों, आपको इसमें क्या करना है दोस्तों, अब मैं आपको लास्ट नुस्खा बताने जा रही हूँ। दोस्तों, आपको इसमें क्या करना है कि एक छोटी सी कौली लेनी है। इसमें आपको थोड़ी सी चने भिगो के रख देना है रात को। आपको जब आप सवेरे उठोगे दोस्तों तो थोड़ी सी गुड़ लेना है। आपको गिलास गुनगुना दूध गर्म कर लेना। उस चने के साथ गुड़ और दूध को साथ में आपको पीना है और खाना है उस चने को। फिर आप देखोगे 1 हफ्ते के अंदर जो आपके घुटने का दर्द वो ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं जब भी वीडियो बनाऊँ तो आपके फ़ोन में सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों, आज के लिए